नमस्कार, मैं हूं संजय। आप देख रहे हैं खास बात। दिन भर की ताजा तरीन हलचलों के साथ हम हैं हाजिर। खबरों के विस्तार की तरफ पढ़ते हैं। सबसे पहली खबर, बहुत ही महत्वपूर्ण खबर हमारे पास है। आज तीन तलाक के अध्यादेश को केंद्रीय सरकार ने मंजूरी दे दी है। बहुत दिनों से तीन तलाक को लेकर ये हंगामा चल रहा था, आखिरकार मोदी सरकार ने इस अध्यादेश को मंजूरी दे दी। और उसके बाद हम चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर पश्चिम बंगाल से आ रही है। हमारे संवाददाता ने खबर भेजी है पश्चिम बंगाल से। आसनसोल शहर की एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। यहाँ कुमारपुर इलाके में यहाँ के सांसद बाबुल सुप्रियो ने एक नए ओवरब्रिज के निर्माण की यहाँ पे आधारशिला रखी, उन्होंने उद्घाटन किया। यह ओवरब्रिज का निर्माण कार्य जल्द ही शुरू हो जाएगा। आसनसोल के सांसद बाबुल सुप्रियो ने शहर में एक ओवरब्रिज के कार्य का बुधवार को शुभारंभ किया। आसनसोल के कुमारपुर रेलवे फाटक के समीप इस ओवरब्रिज का निर्माण किया जाएगा। बाबुल ने कहा कि जीटी रोड पर बने इस फाटक के कारण काफी जाम की स्थिति पैदा हो जाती है। इस ब्रिज के निर्माण से जाम की स्थिति से छुटकारा मिलेगा। সবচেয়ে বড় কথা হচ্ছে যে আমি ওখানে আপনারা দেখলেন যে কালো পতাকা নিয়ে সবাই আমাকে কি বলবো আমাকে স্বাগত জানালো। আমি সবাইকে বলেছি যে আমি খুব দৃঢ়ভাবেই বলেছি যে আসানসোলের উন্নয়ন হবে। এই ব্রিজটা দরকার ছিল কি দরকার ছিল না সবাই হ্যাঁ বলেছে। আমার কাছে এটা সবচেয়ে চ্যালেঞ্জিং কাজ। সেখানে আমি ওদের এটাই বলেছি যে আসানসোলের উন্নয়ন হবে আর আপনারা কালো পতাকা দেখাবেন, দুটো একসাথে চলতে পারে। আপনারা কালো পতাকা যদি না মান তাহলে আমি কথা বলবো। তো লাগিনি সবাই কালো পতাকা না দিয়েছে, আমি তাদেরকে সবাইকে দেখুন ব্রিজ হলে কাজ হলে আমি ওদের বললাম যে দিদিও তো মাঝেরহাট ব্রিজ নিয়ে পরের দিনই বলেছেন যে ওখানে সমস্ত হকার তাদের সরে যেতে হবে, ব্রিজের কাজ হবে। তো যে একটা সময় যখন সমস্ত ব্রিজ ভেঙে পড়ছে, এখন শিয়ালদা ব্রিজের যদি কাজ হয় তার উপর নিচে কোথাও জায়গাও দিনে, তো সেখানে হকারদেরকে সরাতে হবে। কিন্তু যারা অনেকদিন ধরে এখানে কাজ করছে তাদের পুনর্বাসন কালো পতাকা দেখিয়ে তো হবে না, সেটা আলোচনার ভাবেই করতে হবে। তো তাদেরকে আমি সেটা বলেছি, তিনটের সময় অফিসার্স রেলওয়ে অফিসার স্টাফ যেটা ডিআরএম সাহেবকে বলে দিয়েছি আমি, ওখানে তিনটের সময় আমি বলেছি আপনাদের যে নেতা বা যারা আছে এমনকি ওরা মলয় ঘটক জিন্দাবাদ এসব যে স্লোগানিং করছিল, আমি বলছি ভাই এটাও বন্ধ রাখো। পলিটিক্সটা আমরা অন্য জায়গায় করবো, কোনো অসুবিধা নেই, কিন্তু এক্ষেত্রে আসানসোলের ডেভেলপমেন্ট যখন হচ্ছে আপনাদের উচিত আমার সঙ্গে থাকা। তো ওরা তো হেঁটে হেঁটে আমার দিকে আসছে দেখলাম, আমি বলেছি কালো পতাকা দেখালে কিন্তু আমি অনুষ্ঠান শুরুই করবো। इस कार्यक्रम के दौरान भारी पुलिस का इंतजाम देखा गया। खास बात आसनसोल। मित्रों, अभी हमने आपको दिखाया कि आसनसोल के सांसद बाबुल सुप्रियो ने नए ओवरब्रिज के निर्माण की आधारशिला रखने गए, लेकिन इससे पहले वहां के जो स्थानीय हॉकर्स हैं उन्होंने काले झंडे दिखाए पुनर्वास की मांग को लेकर। उन्होंने सांसद को कहा कि उन्हें पुनर्वास की सुविधा दी जाए। कुमारपुर में ओवरब्रिज के निर्माण के उद्घाटन में जाते समय सांसद बाबुल सुप्रियो के काफिले को काले झंडे दिखाए गए। स्थानीय हॉकरों ने सांसद को काले झंडे दिखाए तथा विधायक मलय घटक जिंदाबाद के नारे लगाए। बाबू सुप्रियो अपनी गाड़ी से उतरे तथा स्थानीय हॉकरों से बात की। सांसद ने कहा कि वे आसनसोल के विकास के लिए इस ब्रिज का निर्माण करा रहे हैं। उन्होंने हॉकरों से इस कार्य में बाधा न बनने की अपील की। साथ ही बुधवार को ही सांसद प्रदर्शनकारी हॉकरों तथा আসানসোল রেলওয়ে মন্ডল কে ডিআরএম সে বৈঠক করেঙ্গে। পরিষ্কারভাবে বলেছি, আপনারা নিজেরাও দেখেছেন কালো পতাকাটা নাপিয়ে নিয়েছে। আমি মনে করি, মানে সমস্তা হুম কি আসানসোল কা ডেভেলপমেন্ট আর ব্ল্যাক ফ্ল্যাগ দিখানা দোনো সাথ মে নেই চল সকতা হ্যায়। মানে হকারস কো বোলা কি ভাই আলাগ আলাগ নিয়ম দো চিজ কে লিয়ে তো নেই হো সকতা হ্যায়। মাঝেরহাট ব্রিজ গির গিয়া, বাকি সারে 19 ব্রিজ খারাপ হো গিয়া। আপকে দিদি আগলে দিন বোলা কি সব ব্রিজ কা জো হ্যায় ও বানায়া জায়েগা আর হকারস জো হ্যায় উনকো ওয়াহাঁ সে হটনা পড়েগা। তো আপ ওয়াহাঁ কে লিয়ে এক নিয়ম বানায়েঙ্গে আর আসানসোল কে লিয়ে ইয়ে ব্রিজ জো হ্যায় মেরে লিয়ে সবসে বড়া চ্যালেঞ্জ থা। এক পয়সা রাজ্য কা পয়সা নেই, রাজ্যের এক টাকাও নেওয়া হয়নি এখানে। মানে কি বলবো, জমি টমি ছাড়া যে পুরো 54 কোটি টাকা সেটা পুরো রেল আর সেল নিজেরা ভাগ করছে। বাকি রাজ্যকে কি বলবো, জায়গা এটা ওটা সেটা নিয়ে, এমনকি আসানসোল মিউনিসিপালিটি তো আমরা প্রায় 76 লক্ষ টাকা ডেভেলপমেন্ট ফি দিয়েছি, সেটাও তো আসানসোলের ইনকাম। কাজে 54 লাখের সঙ্গে ওটাও 54 কোটির সঙ্গে ওটাও যোগ করে দিন,
তো দুটো একসাথে চলতে পারে না। আর হকার যারা যে হকার ইয়া পে বেঠতে হ্যাঁ উনকো অলগ জায়গা পে বিঠানা পুনর্বাসন করনা ও ব্ল্যাক পতাকা দিখা কে নেই হতা। মে বোলা পলিটিক্স অলগ রাখো, 3 বজে আমার সাথে বেঠো, ইসকো কেসে ইসকা কেসে হল কর সকতা হ্যায়, এক রাত মে তো ইসকা হল হো নেই সকতা হ্যায়, তো হামকো বেঠ কে থোড়া ডিসকাস করনা পড়েগা। সব ভোটারস হ্যায় সারে, মে ইলাকে কা এমপি হো, কিসি এক পার্টি কা এমপি নেই হো, আপ লোগ বেঠিয়ে, তো ডিআরএম সাহেব ভি রহেঙ্গে, হাম ভি রহেঙ্গে, বাত করেঙ্গে, আর কোই ভি চিল্লম চিল্লি কিসি ভি ওয়াজহ সে ব্রিজ কা কাম কো কিসি ভি তরিকে সে রুকাওয়াট পেদা না হো, ইয়ে মেনে উনকো হাত জোর সে বিনতি কিয়া হ্যায়। मैं समझता हूँ कि ये काम नाम पे नारे लगा रहे थे। तो देखिए, हम मलय घटक जी तृणमूल के हैं, वो तो प्रदर्शनकारी होकर ब्रिज के निर्माण से पहले अपने लिए पुनर्वास की मांग कर रहे थे। खास बात आसनसोल। अभी हमने आपको दिखाया कि यहाँ चूंकि ओवर ब्रिज का निर्माण होना है और ओवर ब्रिज के निर्माण के बाद यहाँ जो रह रहे हैं, यहाँ जो हॉकर्स हैं, उनको यहाँ से हटाना पड़ेगा, इसीलिए हॉकर्स यहाँ पर पुनर्वासन की मांग कर रहे हैं। उन्होंने सांसद को काले झंडे दिखाए और इसी परिप्रेक्ष्य में हमने बातचीत की भाजपा के एक नेत्री से। आसनसोल के कुमारपुर में बुधवार को जब बाबू सुप्रिय उद्घाटन के लिए पहुंचे तब वहाँ भारी तादाद में भाजपा कार्यकर्ता मौजूद थे। सभी सांसद के इस कदम से काफी खुश दिखे। हमारे संवाददाता ने भाजपा पार्षद आशा शर्मा से बात की। पास हो चुका है, बहुत जल्दी हुआ, साथ ही साथ मोहल्ले के हमारे जो शताब्दी पार्क उनका भी उद्घाटन होगा, जल्द मोहल्ले के दिन बाबू सुप्रिय जी उद्घाटन मुस्तक करेंगे, वो भी काम होंगे, और रेल में जो एसी रूम का उद्घाटन किया जाएगा, उसमें शरणार्थी का जो बनाया जाता है रूम, यात्री निवास, उसका भी उद्घाटन होगा। बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो रेल करेगी, और यहाँ का डीआरएम भी बहुत सक्रियता इसमें दिखा रही है और साथ दे रहे हैं हमारे बाबू सुप्रिय जी का। मित्रों, अभी हमने आपको दिखाया कि आसनसोल में ओवरब्रिज के निर्माण को लेकर किस तरह की प्रतिक्रिया है। अभी भाजपा नेत्री से हमने बातचीत की और इसके बाद हम आपको लिए चलेंगे वीरभूम जिले की तरफ। वीरभूम जिले से हमारे संवाददाता ने खबर भेजी है कि यहां मुहर्रम की तैयारी काफी जोर शोर से चल रही है और मुहर्रम से पहले लोगों में काफी जोश भी चल रहा है। यहां पे कर्तव्यबाजी के जो है जो हथियारों के कर्तव्य दिखाए जाते हैं, उस कर्तव्यबाजी के लिए यहां पे अभ्यास भी किया गया। वीरभूम के राजनगर में शांति और सौहार्द का त्यौहार मुहर्रम की शुरुआत हुई। यहाँ भी मातम का त्यौहार मुहर्रम मनाया गया। विदित हो कि अरबी कैलेंडर के मुहर्रम महीने के 10वें दिन इराक के करबला में इमाम हुसैन को यजीद के सैनिकों ने कत्ल किया था। इसी दुखद घटना की याद में मुहर्रम मनाया जाता है। राजनगर के विभिन्न गांवों में मुस्लिम समुदाय के लोगों ने युद्ध कला का प्रदर्शन किया। बाद आसनसोल के एक मॉल से हमारे पास खबर आ रही है। आसनसोल के एक मॉल में एक रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया गया और बताया जाता है कि इस रेस्टोरेंट में लजीज भोजन उपलब्ध रहेंगे। आइए दिखाते हैं आपको। आसनसोल के धदका इलाके में स्थित एक मॉल में एक नए रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया गया। कोलकाता के मशहूर होटल चेन कोहिनूर का उद्घाटन हुआ। आसनसोल में अनारकली ग्रुप ने इसका शुभारंभ किया है। आज हमारा अनारकली जो है वो यूनिट ऑफ कोहिनूर होटल जो दुर्गापुर में मेन ब्रांच है, उससे एक ब्रांच यहाँ पे एक आउटलेट खुला है सेंट्रल मॉल में, इसका ओपनिंग आज किया गया है। उम्मीद करते हैं कि आसनसोल में इसका अच्छा रिस्पांस मिलेगा हम लोगों को, आसनसोल के जितना भी यहाँ रहने वाले हैं बाशिंदा और दुर्गापुर के जो रहने वाले हैं वहाँ से जो जानते हैं कोहिनूर से बहुत ही वाकिफ हैं, उसका एक ब्रांच खुला गया है अभी, अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा है तो और भी खुलेगा इसका। यहाँ काफी कम कीमतों में लजीज व्यंजन का स्वाद सकेगा। इस मौके पर तस्लीम नूर, इफ्तिकार खान, जावेद खान आदि उपस्थित थे। खास बात आसनसोल।
और उसके बाद अगली खबर आ रही है आसनसोल से ही। आसनसोल के गैलेक्सी मॉल में मैजिक हैंड के नाम से एक पार्लर का उद्घाटन किया गया। पुरुष और महिलाएं दोनों इस पार्लर की सुविधा उठा सकते हैं और इसके उद्घाटन के लिए आई मशहूर अभिनेत्री सायतनी गुहा ठाकुरता। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। दुर्गा पूजा करीब आते ही लोगों में सजने संवरने की होड़ सी लग जाती है। लोगों की इसी ललक को पूरा करने आसनसोल के गैलेक्सी मॉल में मैजिक हैंड्स की शुरुआत हुई। मैजिक हैंड्स एक ऐसा पार्लर है जहां पूरे परिवार के लिए कुछ न कुछ है। मैजिक हैंड्स पार्लर में नामी गिरामी कंपनी की चीजें इस्तेमाल की जाती हैं। साथ ही यहां के सभी कर्मचारी दिल्ली से प्रशिक्षण लेकर आए हैं। मैजिक हैंड्स पार्लर के उद्घाटन के अवसर पर टॉलीवुड की प्रख्यात अभिनेत्री सायंतनी गुहा ठाकुरता पहुंची। पार्लर की मालकिन सुतपा चैटर्जी भी इस मौके पर मौजूद थी। आपको बता दें कि मैजिक हैंड्स में जकूजी की भी व्यवस्था है जो कि पूरे दक्षिण बंगाल के किसी भी पार्लर में नहीं है। खास बात आसनसोल। और अगली खबर भी हमारे पास वीरभूम जिले से, बंगाल के वीरभूम जिले से खबर आ रही है। एक सामाजिक संस्था ने एक गरीब छात्रा की मदद की। आइए आपको डिटेल्स बताते हैं, विस्तार से बताते हैं कि किस तरह की मदद की गई गरीब छात्रा को। अगर दिल में जज्बा हो तो मदद के लिए हाथ आगे बढ़ी जाए, ऐसा ही कुछ दिखा बीरभूम के मोहम्मद बाजार इलाके में। यहाँ रहने वाली दो बच्चियां काफी संघर्ष करके अपनी पढ़ाई जारी रखे थीं। इन्हीं में से एक हैं माधुरी हेम्ब्रम ने राज्य सरकार के कन्याश्री परियोजना के जरिए बीए की डिग्री हासिल की। इतना ही नहीं, माधुरी ने बीए पूरी की मगर बाद जब एमए में आई तो आर्थिक तंगी आड़े आ गई। তোমার জীবনের লক্ষ্য কি? আমি তো ভোড়াই ওখানেই তো মানে কোচিং দিই, ওখানে কোচিং দিই, তাদের পড়াশোনা শেখাই যারা স্কুল ছুট ছেলে মেয়েরা কিংবা আরো অনেকজনই আছে। ऐसे में आगे आई भौराई नामक एक संस्था। सेवड़ी एसडीओ के जरिए भौराई के सदस्यों ने इसको 6000 रुपए की मदद राशि मुहैया कराई। आपको बता दें कि माधुरी के पिता नहीं रहे और माँ रोजाना महज 35 रुपए की दिहाड़ी पर बोरे के एक गोदाम में काम करती हैं। ऐसे में भौराई के सदस्यों की ये मदद माधुरी और उसके परिवार के लिए जैसे भगवान का आशीर्वाद था। एसडीओ राजीव मंडल ने भौराई के इस प्रयास की प्रशंसा की, साथ ही माधुरी ने भी खुशी जताई। खास बात बीरभूम।
और उसके बाद हमारे पास एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आ रही है, पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर के निकट अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर के पास एक बीएसएफ जवान की गला रेत कर हत्या कर दी गई और उसके बाद यहां स्थिति काफी तनावपूर्ण है और इसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि दोनों देशों के बीच जंग छिड़ सकती है। आइए दिखाते हैं ये रिपोर्ट आपको। मित्रों, खास बात को रहता है इंतजार आपके सुझावों का, आपके विचारों का। हमारे यूट्यूब चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे बेल को, पास के बेल को जरूर दबाएं ताकि खास बात का हर नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज के लिए बस इतना ही। हमारे फेसबुक पेज को भी आप जरूर लाइक करें, हमारे साथ बने रहें, पल पल बने रहें, हम भी आपके साथ बने रहेंगे। और खास बात से अगर कोई भी उम्मीद है तो हमें जरूर बताएं, अपने सुझाव हमें जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।